ਆਪਣਾ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਕਰ ਲਓ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜ਼ੂਮ ਕਰ ਲਓ, ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ, ਇਹਨੂੰ ਘਟਾਓ, ਇਹਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਪੈਣਾ ਜੀ। ਬਾਏ। ਮਾਰ ਦਿਓ ਮਾਰ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ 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 ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਇੱਕਦਮ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਮੈਚ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ, ਬੜਾ ਮਾਰਕਾ। ਸੁਬਹਾ ਸੇ ਦੋਸਤ ਕੁਛ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਇਸ ਮੈਚ ਕਾ, ਬੜਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੈ। ਹਾਫਿਜ਼ ਪੋਲਾ, ਫਹੀਮ ਡਸਕਾ, ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੰਗ, ਹੁਸੈਨ ਲੰਬਾ, ਤਮਾਮ ਬੜੇ ਪਲੇਅਰਸ ਇਨ ਐਕਸ਼ਨ। ਜਲਦੀ ਸੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਵੀਡੀਓ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਦੇਖ ਸਕੇ। ਸਮ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇਗੇ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ ਫਰੋਮ ਫਾਲੀਆ, ਓਪਨ ਪਲੇਅਰ ਹੈ, ਅਸ ਸਹੀ ਖਰੋਟਾ ਸਹੀ ਦਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਲਦੀ ਸੇ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇ, ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇ ਜਲਦੀ ਸੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਚ ਬੜਾ ਮੈਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਬੜਾ ਮੈਚ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਰੀ। ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇਗੇ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ, ਲਓ ਜੀ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ, ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਕਹਾ ਜਾਏ ਕਿ ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ ਤੋ ਬਿਲਕੁਲ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ। ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਰੀ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੰਗ ਕਰੇਂਗੇ ਸਾਹਮਣਾ ਔਰ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ, ਫਾਲੀਆ ਸੇ ਇਨਕਾ ਤਾਲੁਕ, ਐਸ ਐਸ ਆਈ ਖਰੋਟਾ ਸਾਈਦਾ ਕੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਐਸ ਐਸ ਆਈ ਖਰੋਟਾ ਸਾਈਦਾ ਕੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਜਲਦੀ ਸੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਸਭ ਦੋਸਤੋ ਨੂੰ, ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਜਲਦੀ ਸੇ ਸਭ ਦੋਸਤੋ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ ਮੈਚ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਰੀ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਬੜਾ ਮੈਚ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੰਗ, ਦੂਸਰੀ ਜਨਮ ਹੈ ਗਾਲਬਨ ਹੁਸੈਨ ਲੰਬਾ, ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇਂਗੇ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ, ਬੋਲਿੰਗ ਕਰੇਂਗੇ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਾ ਮੁਝੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਦੋਸਤੋ ਬਤਾਤੇ ਜਾਏ, ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਾ ਸਾਥ ਸਾਥ ਬਤਾਤੇ ਜਾਏ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਮੁਝੇ ਬਤਾਤੇ ਜਾਏ, ਪਹਿਲਾ ਬੋਲ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੰਗ, ਪਹਿਲਾ ਬੋਲ, ਅੱਛਾ ਬੋਲ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ ਕੀ ਜਾਨਬ ਸੇ ਔਰ ਗੇਂਦ ਕਾ ਯਸ ਕੋ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਫੀਲਡਰ ਮੌਜੂਦ, ਦੂਸਰਾ ਰਨ ਕੇ ਲਈ ਭਾਗਨਾ ਚਾਹਤੇ ਲੇਕਿਨ ਮਨਾ ਕੀਆ ਵਹਾਂ ਪਰ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਬੋਲ ਏਕ ਰਾਊਂਡ ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਰੀ। ਤਮਾਮ ਦੋਸਤੋ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ। ਗਫਾਰ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਬੈਟਿੰਗ ਪੇ ਔਰ ਬੋਲਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ ਫਰੋਮ ਸਿਆਲਕੋਟ, ਗਫਾਰ ਲਾਹੌਰ ਕੀ ਜਾਨਬ ਸੇ ਬੈਟਿੰਗ ਐਂਡ ਪੇ ਬਿਲਕੁਲ ਮੌਜੂਦ, ਔਰ ਅਦਨਾਨ ਭੱਟ, ਹਾਫਿਜ਼ ਪੋਲਾ, ਫਹੀਮ ਡਸਕਾ, ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ, ਉਮਰ ਚੀਮਾ ਫਰੋਮ ਗੁਜਰਾਂਵਾਲਾ, ਹੁਸੈਨ ਲੰਬਾ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੰਗ, ਤਮਾਮ ਤਰ ਸਟਾਰਸ ਇਸ ਮੈਚ ਮੇ ਇਨ ਐਕਸ਼ਨ ਔਰ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੇਂਗੇ ਜਲਦੀ ਸੇ। ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮੈਚ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ ਔਰ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਹੈ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਹੈ, ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ 5 ਮਈ, ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਔਰ ਨਾਕ ਆਊਟ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ, ਪਹਿਲਾ ਇਨਾਮ 3 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਹੈ, ਨਾਕ ਆਊਟ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੈ, ਨਾਕ ਆਊਟ ਜੋ ਟੀਮ ਹਾਰੇਗੀ ਘਰ ਜਾਏਗੀ। ਜ਼ੇਬੀ ਫਾਲੀਆ ਦੌੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ, ਓਹੋ ਅੱਛੀ ਬੋਲਿੰਗ, 2 ਰਨ ਬਣ ਸਕਤੇ ਹੈ, ਹਾਫਿਜ਼ ਬੋਲ ਆ ਗਏ ਹੈ ਗੇਂਦ ਕੇ ਪੀਛੇ ਔਰ ਥਰੋ ਕੀਆ, ਅੱਛੀ ਫੀਲਡਿੰਗ, 2 ਰਨ। ਵਾਹ, ਸਭ ਸੇ ਬੜਾ ਮੈਚ ਆਜ ਕੇ ਦਿਨ ਕਾ, ਲਾਹੌਰ ਵਰਸਿਜ਼ ਸਿਆਲਕੋਟ, ਬੜਾ ਟਾਕਰਾ ਲਾਈਵ, ਬੜਾ ਟਾਕਰਾ ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਵਰਸਿਜ਼ ਲਾਹੌਰ ਹੈ ਔਰ ਅਬ ਸਾਹਮਣਾ ਦੁਬਾਰਾ ਸੇ ਕਰੇਂਗੇ
غفار فرام لاہور اور بیٹنگ کر رہے ہیں سیالکوٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے زیبی پھالیا فرام پھالیا. زیبی پھالیا پہلا اوور بالکل جاری, پہلی اننگ جاری, 3 لاکھ روپے انعام اس ٹورنامنٹ کا, ناک آؤٹ سلسلہ بالکل جاری اور آج کے دن کا آخری اور سب سے بڑا میچ سیالکوٹ ورسز لاہور. زیبی پھالیا دوڑنا شروع کیا, کیا امپائر کا کراس, اچھی بولنگ اور گیپ شاٹ ہے, فیلڈر میں سے موجود دو رن آسانی سے بال کو فیلڈ کیا حافظ بولا نے دفاعی انداز سے, 2 بال اور رنز غالباً 3 ہو چکے ہیں جی رنز کی بڑھتی ہوئی تعداد. اور ساتھ ساتھ پلیز ویڈیو سب دوست شیئر کرتے جائیں, سب دوست ویڈیو شیئر کرتے جائیں اور سیالکوٹ کرکٹ کو لائک ضرور کرنا ہے اپنے تمام تر لائیو میچز اور کرکٹ اپڈیٹ کے لیے. آج کے دن کا سب سے بڑا میچ بالکل جاری اور زیبی پھالیا بولنگ اینڈ پہ بیٹنگ اینڈ پہ موجود ہیں, لاہور سے ان کا تعلق, غفار گوگا ڈینجرس بلے باز. زیبی پھالیا چلنا شروع کیا, بال کیا ہے اور اٹھایا ہے, حافظ بولا گئے ہیں گیند کے پیچھے, حافظ بولا کیچ, کیا بہترین کیچ ہے, کیا بات ہے, حافظ بولا یو بیوٹی, واو کیا بات. اور غفار گوگا کو بھیجا ہے پویلین میں واپس, سیالکوٹ کرکٹ ایٹ ہز ویری بیسٹ. حافظ بولا عدنان بٹ کی جانب سے تالیاں بجا کر ضرور داد دی گئی وہاں پر حافظ بولا کو, بہترین کیپر ہیں, بہترین بلے باز ہیں حافظ بولا. اور ٹائم کم ہے, جلدی جلدی میچ کو فنش کرنا ہوگا, جلدی سے میچ کو فنش کرنا ہوگا کیونکہ ٹائم کم ہے. اور آپ سب دوستوں جو ہے وہ ویڈیو شیئر کرتے جائیں گے ساتھ ساتھ, واو واٹ اے کیچ. اور اب آئیں گے بیٹنگ پہ, دیکھنا پڑے گا کون آتے ہیں. اور پلیز سب دوست ساتھ ساتھ ویڈیو شروع کرتے جائیں, شیئر کرتے جائیں. سیالکوٹ ورسز لاہور مقابلہ بالکل جاری, زیبی پھالیا فرام پھالیا سیالکوٹ کی نمائندگی کرتے ہوئے اور غفار گوگا کی قیمتی وکٹ ضرور حاصل کیا, لیکن ابو بکر کنگ دوسرے اینڈ پہ موجود ڈینجر مین. زیبی پھالیا اگلا بول, ایک وکٹ ضرور چٹکا چکے ہیں زیبی پھالیا. اگلا بول, اچھا بول یار, کیا بات ہے زیبی پھالیا, کیا بات ہے, بہترین بولنگ جاری اور بالکل کھل کے موقع نہیں دے رہے کھیلنے کا وہاں پر لاہور کے بلے باز کو ابو بکر کنگ. اور جو ہیں غفار گوگا وہ واپس جا چکے ہیں پویلین میں. واو سیالکوٹ ورسز لاہور میچ جاری, سیالکوٹ ورسز لاہور میچ جاری. کل بہت بڑے میچز ہیں اور آج کے دن کا سب سے بڑا میچ بالکل جاری. زیبی پھالیا پہلے اوور اپنا ڈال رہے ہیں, ایس ایس آئی کھروٹا سجدہ کی نمائندگی کرتے ہوئے دوڑنا شروع کیا, کیا امپائر کا کراس, شاٹ کھیلا ہے, آؤٹ ہو سکتے ہیں اور بہترین ایفٹ لیکن رائے گا کیچ نہیں پکڑ سکے. ناصر پٹھان تھے واو, اچھی ایفٹ, کیچ نہیں پکڑ سکے ناصر پٹھان. پہلے اوور کا کھیل اختتام پذیر اور لاہور کوئی ہاتھ رہا کارکردگی دکھانے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہوئی, کوئی باؤنڈری نہیں آئی اس اوور میں اور سیالکوٹ ابھی تک اس میچ میں ہولڈ. دیکھتے ہیں دوسرے اوور میں کیا ہوتا ہے. آپ سب دوستوں کو بتا دوں ایک بولر صرف ایک اوور ہی ڈال سکتا ہے, 5 اوورز 5 بولرز کو ڈالنے ہوں گے, اس لیے کسی اوور میں 7 رنز, ایک اوور 7 رنز. حجیہ کون ہے, مدثر آئے جی بولنگ پہ, مدثر ابو بکر کنگ سامنے, کنگ آف ٹی بال, شاٹ, کیا بات ہے, امپائر کے سر کے اوپر سے 6 رنز, بہترین کریکشن, 6 رنز. پہلی بال, پہلا چھکا, واو, جس طرح سے شروعات ہونی چاہیے تھی دوسرے اوور کی ویسی شروعات. آج کے دن کا سب سے بڑا میچ بالکل جاری, پہلی بال پہ پہلا چھکا, کنگ آف ٹی بال ابو بکر کنگ کی جانب سے. دوسرا بال کریں گے اب, اگلا بال, ایک اور 1000 ملیں گے اس بال پہ چھکا لگائیں گے تو. ابو بکر شاٹ, اچھا بال, اچھا کم بیک, مڈ آن وکٹ کی جانب کھیلا اس بار, ناصر پٹھان وہاں پر موجود, فیلڈ کیا بال کو 1 رن کے لیے
अब दोबारा सामना करेंगे हुसैन लंबा फ्रॉम लाहौर, स्टार क्रिकेटर लाहौर के, लाहौर वर्सेस सियालकोट, सियालकोट क्रिकेट वर्सेस लाहौर क्रिकेट, बिल्कुल मैच जारी। और बॉल का इतराज कर रहे हैं वहां पर अबू बकर किंग के, बॉल दूसरा भेजा जाए क्योंकि बॉल थोड़ा सा जो है वो डल है, और दूसरा बॉल भेज दिया गया है इंतजामिया की जानिब से, दूसरा बॉल दे दिया गया वहां पर बॉलर को। दूसरा ओवर बिल्कुल जारी, रन की तादाद बढ़ते हुए गालबन 15 हो गई है जी। अगला बॉल हुसैन लंबा, अच्छा बॉल, वेरी वेल बॉल, मच बेटर लाइन, मच बेटर लाइन फ्रॉम सियालकोट, अच्छी बॉलिंग, मुदस्सर कर रहे हैं बॉलिंग सियालकोट की जनम से, एसएसआई खरोटा सैदा की नुमाइंदगी करते हुए। दूसरा ओवर बिल्कुल जारी, अगला बॉल मुदस्सर, दौड़ना शुरू किया है अंपायर को क्रॉस, हुसैन लंबा शॉट, अंपायर का इशारा नो बॉल, और मिड ऑफ के ओवर से 6 रन, बेहतरीन कनेक्शन हुसैन लंबा, और नो बॉल की सूरत में गिफ्ट भी मिला और 6 रन भी। दो छिके इस ओवर में आ चुके हैं। मैं पहले ही बता रहा था एक बॉलर सिर्फ एक ओवर कर सकता है। मुदस्सर अभी तक का कोई हाथ रहा बॉलिंग करने में कामयाब नहीं हुए, सियालकोट की नुमाइंदगी कर रहे हैं। दो छिके लग चुके। दूसरे ओवर का खेल बिल्कुल जारी, रन की तादाद बढ़ते हुए गालबन 21। अगला बॉल, अच्छा बॉल, इस बार तेज बॉल डाला था और बॉल कर दिया वहां पर हाफिज बोला, बेहतरीन फील्डिंग, रन आउट करके भेजा पवेलियन में वापिस हुसैन लंबा डेंजर मैन को, जिन्होंने दो बॉल पे गालबन में रहा 2 छक्के लगाए थे। हाफिज बोला बहुत ही पुरतीले, बहुत ही चुस्त फील्डर, क्या बात है। प्लीज सब दोस्त वीडियो शेयर करते जाएं, 1000 लोग तकरीबन देख रहे हैं, 1000 लोग प्लीज वीडियो शेयर करेंगे, 1000 लोग तकरीबन वीडियो शेयर करेंगे। क्या बात, हाफिज बोला की क्या बात है जी, वेल डन बॉयज। अगला बॉल मुदस्सर, अबू बकर किंग अपने अंदाज के साथ, और वाइड बॉल, वाह वाइड बॉल, और यहां पर नो बॉल है जी, अंपायर कह रहे हैं नो बॉल है जी, अंपायर कह रहे हैं नो बॉल है। अगला बॉल मुदस्सर, सामना करेंगे लाहौर के बल्लेबाज, अच्छा शॉट, मिड विकेट की जानिब, फील्डर मौजूद, एक रन आसानी से। दो ओवर मेरा ख्याल है अख्ताम पजीर हो चुके हैं, या फिर एक बॉल है अभी एक बॉल है। वाह, आज के दिन का सबसे बड़ा मैच, और वैसा ही कांटेदार मुकाबला बिल्कुल देखने को मिल रहा है, अच्छी फील्डिंग देखने को मिल रही है, अच्छी बैटिंग देखने को मिल रही है, अच्छी बॉलिंग देखने को मिल रही है, बेहतरीन क्रिकेट ऑल ओवर। अबू बकर अपने रवायती अंदाज में शॉट, क्या बात है, और कैच पकड़ लिया वहां पर नासिर पठान ने, और अबू बकर किंग को भी जाना होगा वापिस, और 3 कीमती विकेट चटकाने में कामयाब सियालकोट क्रिकेट एट हिज वेरी बेस्ट। अब आएंगे सोहेल अयूब फ्रॉम गुजरांवाला गालबन, अब आएंगे बॉलिंग पर। हाफिज़ स्कोर स्कोर पूछ के बताते हैं जनाब, 2 ओवर हो चुके हैं और इस ओवर में 2 छक्के 24 आए हैं जी, 2 ओवर 24 रन गालबन, सोहेल अयूब फ्रॉम गुजरांवाला करेंगे अब बॉलिंग, सियालकोट वर्सेस लाहौर टाकरा बिल्कुल जारी, सोहेल अयूब फ्रॉम गुजरांवाला करेंगे अब बॉलिंग। वाओ शॉट, और अंपायर का इशारा, 4 रन, सोहेल अयूब पहली बॉल पहला चौका, सोहेल अयूब पहली बॉल पहला चौका।
मैच बिल्कुल जारी, मैच बिल्कुल जारी, यहाँ पर तीसरे ओवर का खेल जारी। एक बार फिर से सुहेल अयूब, अंपायर का इशारा, अंपायर का इशारा, ये वाइट बॉल नहीं है, अंपायर का इशारा वाइट बॉल नहीं। सुहेल अयूब पहली बॉल पर चौका जरूर लगा, उसके बाद अच्छा कमबैक सुहेल अयूब की जानिब से। अगला बॉल, दो बॉल पे चार रन दिए सुहेल ने, शॉट, क्या बात है, छह रन इस बार बिल्कुल मिड विकेट की जानिब, छह रन, क्या बात है, बेहतरीन शॉट, बेहतरीन कनेक्शन, दो बॉल पे, तीन बॉल पे दस रन लग चुके हैं जी सुहेल अयूब को, तीन बॉल पे दस रन लग चुके हैं। तीसरे ओवर का मजबूती तौर पर खेल जारी, सुहेल अयूब कर रहे हैं तीसरा ओवर और नासिर कर रहे हैं बैटिंग फ्रॉम लाहौर, अच्छी बैटिंग, तीन बॉल पे एक चौका छक्का और एक चौके की मदद से दस रन आ गए जी, तीन बॉल दस रन, डबल ए चिट्टा सिक्सर का बैट यूज करते हुए, डबल ए चिट्टा सिक्सर ब्रांड। अगला बॉल, अच्छा शॉट, फील्डर मौजूद, चार रन, एक और चौका, चार बॉल पे चौदह रन दे चुके यहां पर सुहेल अयूब, महंगे साबित होते हुए वहां पर एसएसआई खरोटा सैदा के लिए, एसएसआई खरोटा सैदा के लिए ये ओवर जो है मुश्किलात का शिकार, चार बॉल पे चौदह रन। अगला बॉल, अच्छा बॉल, बहुत तेज बॉलिंग, बहुत तेज बॉलिंग, दूसरे रन के लिए आना चाहते थे लेकिन बेहतरीन फील्डिंग वहां पर, बेहतरीन फील्डिंग वहां पर, पंद्रह रन दिए जी पांच बॉल पे अभी तक सुहेल अयूब ने एसएसआई खरोटा सैदा की नुमाइंदगी करते हुए, पांच बॉल पे रन दिए हैं सिर्फ पंद्रह, पांच बॉल पे रन दिए हैं जी पंद्रह। तीसरे ओवर का मजबूती तौर पर खेल जारी, इस ओवर के बाद टोटल रन जो है वो आपको अपडेट करता हूं मैं, और पहली बैटिंग है अभी तक, पहले बैटिंग लाहौर कर रही है, उसके बाद सियालकोट करेगी बैटिंग, ठीक है। सियालकोट की जानब से नासिर पठान, हाफिज बोला, अदनान भट्ट, उमर चीमा, ऐसे बल्लेबाज नामवर बिल्कुल मर्द बहरान जो है वो मौजूद जी। अगला बॉल, अच्छा बॉल, अच्छा कमबैक, तीन ओवर का खेल एहतेताम पजीर, 39 हो चुके हैं जी। सियालकोट क्रिकेट पे ये मैच आप लाइव देख रहे हैं, सियालकोट क्रिकेट को जरूर आपने लाइक करना है, सियालकोट क्रिकेट को लाइक करना है आपने, तमाम तर लाइव मैचेस और क्रिकेट अपडेट के लिए। यार कमेंट नहीं मैं पढ़ सकता, क्या एरर है यावे, जिन दोस्तों के कमेंट नहीं पढ़ पा रहे यार माजरत, क्योंकि कमेंट बहुत तेजी से जाते हैं, बहुत तेजी से, मैच की तरफ फोकस है मेरा। हाजी बॉलर कौन जी, बॉलर हमजा है जी बॉलिंग पे, गालबन गुजरा वाला से हैं। अगला बॉल, शॉट, क्या बात है, और स्क्वायर लेग के ऊपर से छह रन, वाव, नासिर फ्रॉम लाहौर, बेहतरीन बल्लेबाजी का सिलसिला जारी, पहली बॉल पे बेहतरीन इस्तकबाल करते हुए छह रन, और दौंच की नहीं स्कोर, स्कोर की 39 हो गया है, 45 45 हो गया जी, चौथे ओवर का एक बॉल 45 रन, अच्छा रन की जो जोड़ लिए वहां पर लाहौर ने, अच्छी बॉल, लाइन्थ बॉल डाला था, मच बेटर लाइन, मच बेटर लाइन, मच बेटर लाइन। आज के दिन का सबसे बड़ा मैच बिल्कुल जारी, और 45 रन हो चुके हैं चौथे ओवर के दो बॉल, पांच ओवर का ये खेल, पहली इनिंग, और शॉट खेला है, फील्डर कोई नहीं वहां पर, गैप शॉट, चार रन, फाइनल की जानिब सिर्फ चार रन मिलेंगे, छह रन नहीं मिलेंगे क्योंकि ग्राउंड शॉट था, और रन की तादाद बढ़ते हुए 49, और चौथे ओवर के बॉल्स हो चुके हैं जी तीन, चौथे ओवर के तीन बॉल 49 रन, और वीडियो को शेयर करेंगे 800 लोग प्लीज, 800 लोग वीडियो को जरूर शेयर करेंगे, 800 लोग वीडियो को शेयर करेंगे। अगला बॉल, हमजा शॉट, मिड विकेट पे फील्डर मौजूद, रन चार, चार रन, मिस फील्ड, अदनान भट्ट फ्रॉम सियालकोट, मिस फील्ड अदनान भट्ट की जानब से,
और रन की तादाद बढ़ते हुए गालबन 53 हमजा कर रहे हैं बॉलिंग। चौथे ओवर का खेल जारी, पहली इनिंग जारी, नॉकआउट टूर्नामेंट, 3 लाख रुपए इनाम, सियालकोट वर्सेस लाहौर, पंजाब माई यहां पर करते हुए और बहुत ही कॉस्टली साबित हुए यहां पर सोहेल अयूब। उसके बाद हमजा ने बैक टू बैक बाउंड्रीज हमजा को लग रही हैं और रन की तादाद बढ़ते हुए गालबन 53 और चौथे ओवर का गालबन 5 बॉल हो चुके हैं। इसके बाद पहली इनिंग का आखिरी बोल्ड आखिरी ओवर होगा, उसके बाद सियालकोट की बैटिंग है। देखते हैं क्या टारगेट सेट करते हैं। अगला बॉल हमजा शॉट करना चाहते थे लेकिन बीट हुए, 5 बॉल हुए जी गालबन और इस चौथे ओवर का आखिरी बॉल करेंगे हमजा। 800 लोग वीडियो शेयर करेंगे। बेहतरीन मैच जारी। अगला बॉल, ओहो अच्छी फील्डिंग वहां पर लेकिन अंपायर का इशारा नो बॉल। नॉट आउट अंपायर का इशारा, अंपायर का इशारा नॉट आउट। नो बॉल मिलेगी, फ्री हिट मिलेगा ये ओवर, बिल्कुल इसका हमियाजा भुगतना पड़ेगा यहाँ पर सियालकोट को, इस ओवर का हमियाजा भुगतना पड़ेगा सियालकोट को। मैच बिल्कुल जारी, कांटेदार मैच बिल्कुल जारी। अगला बॉल हमजा सामना करेंगे नासिर, अच्छी बॉटिंग अभी तक, शॉट और फील्डर मौजूद, कैच पकड़ लिया वहां पर डेंजर मैन नासर, लेकिन ये फ्री हिट था। ओवर इख्तिताम पजीर 57 हो चुके जी। इकॉनमी रेट के हिसाब से देखा जाए तो 14 रन्स पर ओवर, 14.525 रन्स पर ओवर के हिसाब से रन बन रहे हैं जी और 57 रन हो चुके गालबन 4 ओवर जी बिल्कुल। पांचवा और आखिरी ओवर देखते हैं कौन करेगा, इसके बाद सियालकोट की बैटिंग है। अदनान भट, सियालकोट हाफिज बोला फ्रॉम सियालकोट, फहीम डस्का, नासिर पठान फ्रॉम गालबन कोयटा और जेबी पालिया, उमर चीमा फ्रॉम गुजरांवाला, तमाम स्टार्स नुमाइंदगी कर रहे हैं जी सियालकोट की। देखते हैं वो ये रन्स का ताकब करेंगे या फिर नहीं, ये सब कुछ आप देखेंगे सियालकोट क्रिकेट पर लाइव। सियालकोट क्रिकेट पेज को तमाम तर लाइव अपडेट और क्रिकेट मैचेस के लिए लाइक जरूर करना है आपने, फॉलो करना है और अगर हो सके तो सी फर्स्ट भी कर लेना है ताकि जैसे ही कोई लाइव मैच आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सूरज यहां पर गरूब होता हुआ और आखिरी ओवर लेकर आए हैं गालबन। ओहो वेल डन, अच्छी बॉलिंग। पहला बॉल डॉट हो गया है। हाफिज बॉलर एहतशाम कर रहे हैं जी, बॉलिंग एहतशाम बॉलिंग कर रहे हैं। अगला बॉल यार मोबाइल में कुछ हुआ है। अगला बॉल ओहो एज हुआ, आउट, कॉट बिहाइंड, हाफिज बोला के महफूज हाथों में कैच और पवेलियन में जाना होगा वापस नौमी को पवेलियन में वापस जाना होगा। 58 रन हो चुके हैं, दो बॉल हुए हैं, दो बॉल पर सिर्फ एक रन दिया अभी तक और सूरज बिल्कुल ग्रुप हो रहा है जी। टाइम कम है हमारे पास लेकिन इंशाल्लाह मेरा ख्याल मैच पूरा होगा और मैं जिन दोस्तों का कमेंट नहीं पढ़ पा रहा इंतहाई माजरत, मैच की तरफ फोकस है। प्लीज़ सब दोस्त साथ साथ वीडियो ज़रूर शेयर करते जाएं। इसके बाद सियालकोट की बैटिंग है, पहली इनिंग का आखिरी ओवर बिल्कुल जारी है और बैटिंग पे गाल बनाया है अली। अगला बॉल उठाया है गेंद को मिड विकेट की जानेब, फील्डर मौजूद वहां पर फहीम डस्का, बॉल को किया फील्ड, रन सिर्फ एक और 3 बॉल पे रन सिर्फ 2 दिए हैं अभी तक। अच्छा ओवर सियालकोट एसएसआई खरोटा सैदा के लिए और डेंजर मैन अब सामना करेंगे, अभी तक अच्छी बॉलिंग अच्छी बल्लेबाजी की है यहां पर नासिर ने। अगला बॉल आखिरी ओवर पहली इनिंग का उठा है बिल्कुल मिड ऑन के ऊपर से 6 रन, क्या बात है। डबल ए चिट्टा सिक्सर का बैट इस्तेमाल करते हुए नासिर फ्रॉम लाहौर और डबल ए चिट्टा सिक्सर
यहाँ पर बिल्कुल धूम मचाते हुए पीर महल करने में भी अच्छी बल्लेबाजी की थी एहसन चिट्टा ने डबल चिट्टा सिक्सर के बैट के साथ और दोनों बल्लेबाज डबल चिट्टा ब्रांड यूज कर रहे हैं। अगला बॉल नासिर, ओहो छोटा बॉल डाला था, अंपायर का इशारा वाइट बॉल, छोटा बॉल डाला था लेकिन अंपायर सहमत नहीं, वाइट बॉल। और अब आएंगे दोबारा सामना कर रहे हैं नासिर डबल चिट्टा सिक्सर का बैट इस्तेमाल करते हुए और सूरज बिल्कुल यहां पर गरूब होता हुआ 66 हो गया जी। 800 लोग प्लीज वीडियो शेयर करें। अगला बॉल, ओह स्लोर वन डाला और आउट किया है यहां पर नासिर, डेंजर मैन, अच्छी बल्लेबाजी की। एक बॉल है, पिछला बॉल वाइड सी, आखिरी बॉल है गालबन, आखिरी बॉल है आज के दिन की, पहली इनिंग का आखिरी मैच है, आखिरी बॉल, इसके बाद सियालकोट की बैटिंग है। हाफिज बोला, अदनान भट्ट, उमर सीमा फ्रॉम गुजरांवाला, नासिर पठान, जेबी पालिया, तमाम स्टार्स इन एक्शन हैं सियालकोट एसएसआई खरोटा की जानिब से, जिसके बाद सियालकोट की बैटिंग है। तमाम दोस्तों ने साथ साथ वीडियो को जरूर शेयर करना है और सियालकोट क्रिकेट पेज को जरूर लाइक करना है तमाम तरह लाइव मैचेस और क्रिकेट अपडेट के लिए, अगर हो सके तो सी फर्स्ट भी करना है। अगला बॉल, अगला बॉल, ओ शॉट, क्या बात है, बेहतरीन शॉट, अंपायर के सर के ऊपर से 4 रन और टारगेट और 71 करना है जी, 71 करना है सियालकोट को अगर ये मैच जीतना है और अगले राउंड में क्वालिफाई करना है तो 71 रन करना है। टाइम बहुत कम है, जल्दी बैटिंग पे आना होगा सियालकोट को, टाइम कम है, 72 करना है अदनान भट्ट सियालकोट, हाफिज बोला सियालकोट, उमर चीमा फ्रॉम गुजरांवाला, उसके बाद नासिर पठान, जेबी फालिया, तमाम तर स्टार्स होंगे इन एक्शन। ये है मुस्तकीम भाई, हमारे बहुत ही अच्छे कमेंटेटर, हमारे बहुत अच्छे दोस्त और बिल्कुल आपके सामने। सर क्या हाल है, सबको सबको सलाम, तो लोग मुझे देख रहे हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम और आज पहला दिन है, एंजॉय करें तमाम मैचेस को, इंशाल्लाह कल एक बार फिर से नॉकआउट मैचेस होंगे और यार वीडियो को ज्यादा ज्यादा शेयर करें। हमारे बहुत ही अच्छे भाई लाहौर में आज मौजूद है एमपीएल के इस रंगारंग इवेंट पे, बहुत बहुत शुक्रिया। 71 रन का टारगेट है जी, 71 रन का टारगेट है 5 ओवर में, अगर सियालकोट को अगले राउंड में क्वालिफाई करना है तो 71 रन करने होंगे। लाहौर अच्छी अच्छी बॉलिंग है, अली मोची और उनके साथ और भी स्टार एहसन काला हैं, बॉलर्स स्टार बॉलर बिल्कुल मौजूद हैं, यह मुश्किल हदफ जरूर साबित हो सकता है 71 सियालकोट के लिए। अदनान भट्ट मर्दे बहरान बिल्कुल बैटिंग पर आ रहे हैं, साथ उनका देंगे फहीम डस्का, नासिर पठान को नहीं भेजा गया, फहीम डस्का को भेजा गया है अदनान भट्ट के साथ। अदनान भट्ट जो नाम है क्लास का, नाम है एतमाद का, ये मट्टी बड़ी, ये मट्टी बड़ी जरहेज है साकी। रफाकत शाह साहब, ये मट्टी बहुत जरहेज है साकी। प्राउड ऑफ सियालकोट, 2005 में ऑल पाकिस्तान टॉप किया था अदनान भट्ट ने, ऑल पाकिस्तान टॉप किया था 2005 के गालबन 6 में वारद कप में अदनान भट्ट, दिलों की धड़कन, प्राउड ऑफ सियालकोट बिल्कुल सामने। अदनान भट्ट जी बिल्कुल सामने, 71 रन का टारगेट, चलो ठीक है मैं कर लेना। बॉलर कौन है, कौन मुंडा, 71 कर रहे हैं जी, 71 अदनान भट्ट और फहीम डस्का बैटिंग पे मौजूद, नासिर पठान को नहीं भेजा गया, हाफिज बोला को नहीं भेजा गया, फहीम डस्का पे एतमाद किया गया, फहीम डस्का को भेजा गया है बैटिंग पे, साथ क्लास मास्टर अदनान भट्ट, 2006 में ऑल पाकिस्तान टॉप कर चुके हैं अदनान भट्ट, 5 या 6 2005 या 6 करेंगे बॉलिंग, खुर्रम शाह फ्रॉम आरएफ वाला करेंगे बॉलिंग, सामना करेंगे प्राउड ऑफ सियालकोट अदनान भट्ट ब्रांड, बिल्कुल अदनान भट्ट
बेहतरीन इनिंग खेलनी होगी अगर ये मैच जीतना है तो अदनान भट्ट का बल्ला चलना जरूरी। पहला बॉल और पहला बॉल ही बाइक का इशारा देखना पड़ेगा। बाइक का एक रन है जी, बाइक का एक रन है, लीगल बॉल, बाइक का एक रन, एक बॉल एक रन। अब सामना करेंगे फहीम फ्रॉम डस्का, 14.20 के एवरेज से स्कोर करना होगा अगर ये मैच जीतना है सियालकोट को, तो 14 रन पर ओवर। अब सामना करेंगे फहीम फ्रॉम डस्का, बीआर स्पोर्ट्स, भाई टाइम थोड़ा है, टाइम थोड़ा यार। बी आर स्पोर्ट्स का बैट यूज करते हुए फहीम डस्का, बी आर स्पोर्ट्स ब्रांड ऑफ सियालकोट। हुसैन मैंने शर्ट मंगवा ली है, टाइम कम है यार, यार उमर अरे जाके बाकी शर्ट पहन दिया आठ सौ 14 लोग देख रहे हैं मैच, वीडियो को ज्यादा जरूर शेयर करेंगे। और एक बॉल एक रन आया है, 71 रन का टारगेट है सियालकोट को, लाहौर ने दिया जी। अगला बॉल स्लोअर वन डाला था, उठा के खेला है और बिल्कुल स्क्वायर लेग के ऊपर से 6 रन, 9 बॉल, अंपायर का इशारा 9 बॉल है और 7 रन मिलेंगे मजबूरी इस बॉल पे। 8 रन, 2 बॉल 8 रन, सॉरी 1 बॉल 8 रन, पहला बॉल डॉट, दूसरा बॉल 9 बॉल, 1 बॉल 8 रन आ चुके हैं जी। स्कोर वन डालना चाहते थे लेकिन अच्छी बॉल नहीं थी। अगला बॉल फहीम डस्का और इस बार देखना पड़ेगा अंपायर का इशारा, देखना पड़ेगा अंपायर का इशारा, देखना पड़ेगा। नौ रन, 2 बॉल पे 9 रन। अब दोबारा सामना करेंगे प्राउड ऑफ सियालकोट अदनान भट्ट, क्लास मास्टर अदनान भट्ट फ्रॉम सियालकोट, दिलों की धड़कन। बेताब थे लोग इस मैच को देखने के लिए, बेताब थे लोग अदनान भट्ट की बैटिंग देखने के लिए, देखना पड़ेगा क्या करते हैं, देखना पड़ेगा। ये क्रिकेट है, ये एक बॉल की गेम है। अगला बॉल लाहौर, ओहो अच्छा बॉल, अच्छी बॉलिंग, मच बेटर लाइन और अच्छी बॉलिंग, अच्छा कमबैक यहां पर खुर्रम शाह की जानिब से। अदनान भट्ट डॉट हुए और 3 बॉल गालबन हो चुके और रन की तादाद 9, 3 बॉल 9 रन। अदनान भट्ट सामने मौजूद, प्राउड ऑफ सियालकोट, अभी तक कोई बाउंड्री नहीं लगा सके। अगला बॉल शॉट और कैच हो सकता है, कैच पकड़ लिया गया वहां पर और बेहतरीन बॉलिंग का सिलसिला जारी लाहौर की जानिब से और हतरे की घंटी बिल्कुल बजा दी है यहां पर लाहौर ने। अदनान भट्ट जाएंगे वापस, अब आएंगे नए बल्लेबाज नासिर पठान, ओपन बल्लेबाज हैं, टॉप रैंकिंग बल्लेबाज नासिर पठान। वाह, नासिर पठान भी वन मैन शो है जी, वन मैन शो है, स्टार प्लेयर है, स्टार बल्लेबाज है नासिर पठान भी, नासिर पठान भी वन मैन शो है जी, वन मैन शो है नासिर पठान भी। और फहीम डस्का भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, टू लेफ्ट। स्कोर मेरा ख्याल है 9 या 10 है। अगला बॉल, अच्छा बॉल लेकिन उठा के खेला, कैच हो सकता है और बेहतरीन कैच अदनान ने, बेहतरीन कैच, स्क्वायर लेग पे बिल्कुल अच्छा कैच और 2 कीमती विकेट चटकाने में कामयाब यहां पर खुर्रम शाह और मैच पे बिल्कुल कब्जा करते हुए। अभी एक बॉल बाकी लेकिन मर्दे बहरान नासिर पठान अभी विकेट पे मौजूद, सियालकोट के लिए उम्मीदों का महवर। और अब बैटिंग पे आएंगे उमर चीमा फ्रॉम गुजरावाला आएंगे बैटिंग पे। उमर चीमा फ्रॉम गुजरावाला जी नए बल्लेबाज, नासिर पठान अच्छी बल्लेबाज है, वन मैन शो करते हैं। खुर्रम शाह आखिरी बॉल, अब पहले ओवर का शॉट, क्या बात है, स्क्वायर लेग के ऊपर से
بہترین کنیکشن چھ رنز ناصر پٹھان رنز کی تعداد بڑھتے ہوئے غالباً 15 یا 16 سیالکوٹ ایس ایس آئی کھروٹا سجدہ کے لیے امیدوں کا محور ناصر پٹھان اور عمر چیمہ ابھی تک وکٹ پہ موجود اور جس رفتار سے رنز چاہیے وہ بنتے ہوئے بالکل یہاں پر اس سے زیادہ ہی ایک دو رنز بنتے ہوئے 14 رنز چاہیے فی اوور لیکن پہلے اوور میں تقریباً 15 سے 16 رن بنا چکی سیالکوٹ اور میچ بالکل ابھی تک 50-50 ہے سیالکوٹ جیتے گی یا لاہور جیتے گی یہ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں گے سیالکوٹ جیتے گی یا لاہور یہ آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں گے عمر چیمہ اور ناصر پٹھان وکٹ پہ موجود اور فہیم ڈسکا اور عدنان بٹ آؤٹ ہو کر پویلین میں واپس جا چکے ہیں پہلے اوور میں رنز بنے ہیں غالباً 15 اور اب رنز چاہیے غالباً 55 غالباً چاہیے 4 اوور میں علی موچی سٹار بولر فرام لاہور کسی تعارف کا محتاج نہیں آل پاکستان کھیلتے ہیں علی موچی اگلا بال شاٹ اچھا بال تھا لیکن گیند گئی ہے مڈ آف کی جانب ایک رن بنے گا آسانی سے علی موچی اب سامنا کریں گے ناصر پٹھان علی موچی کا رن چاہیے تقریباً 23 بال پہ چاہیے 54 رن غالباً چاہیے میرا خیال ہے 54 چاہیے یا 53 ٹھیک ہے جی اور ناصر پٹھان اور عمر چیمہ فرام گجراوالا بیٹنگ پہ موجود علی موچی فرام لاہور سٹار بولر بالنگ پہ موجود جی سب دوست ویڈیو شیئر کریں 900 بندہ ویڈیو شیئر کرے گا یار 900 بندہ ویڈیو شیئر کرے گا علی موچی شاٹ لیکن آؤٹ ہو سکتا ہے فیلڈر موجود اور کیچ چھوڑ دیا او مائی گاڈ یہ کیا کر دیا ناصر پٹھان کا کیچ چھوڑ دیا میں چھوڑا ہے یا کیچ چھوڑا ہے یہ وقت بتائے گا یہ کیچ مہنگا پڑ سکتا ہے لاہور کو علی موچی اچھی بولنگ کرتے ہوئے یہ میچ مہنگا ہو سکتا ہے لاہور کے لیے یہ کیچ مہنگا ہو سکتا ہے لاہور کے لیے اور علی موچی اچھی بولنگ کر رہے ہیں لیکن کیچ چھوڑا وہاں پر بہترین بلے باز ناصر پٹھان کا جو ون مین آرمی ہے اگلا بول علی موچی او ہو بہت تیز بول وائڈ بول اور ایک رن سے ہی گزارا کرنا پڑے گا یہاں پر 933 لوگ دیکھ رہے ہیں ویڈیو شیئر کریں گے ساتھ ساتھ اور تمام تر لائیو میچز کے لیے سیالکوٹ کرکٹ پیج کو ضرور لائک کریں گے سی فرسٹ بھی ضرور آپ نے کرنا ہے کل بھی آج یہ ایم پی ایل کا پہلا دن تھا 3 لاکھ روپے انعام ہے ناک آؤٹ ٹورنامنٹ سیالکوٹ ورسز لاہور مد مقابل کل بھی سارا دن آپ سیالکوٹ کرکٹ پہ لائیو میچز دیکھیں گے کل تیمور مرزا خرم چکوال احسن چٹا بڑے پلیئرز کل ہوں گے ان ایکشن علی موچی ناصر پٹھان اور کھیلا ہے وہاں پر اچھی فیلڈنگ خرم شاہ کی ایک رن سے ہی گزارا کرنا پڑے گا بہترین بولنگ علی موچی کی اچھی بولنگ ابھی تک اور لیکن پھر بھی ابھی تک کا میچ 50-50 ہے عمر چیمہ فرام گجراوالا سٹار پلیئر سٹار بلے باز پراؤڈ آف گجراوالا پراؤڈ آف پاکستان بالکل بیٹنگ پہ موجود دوسری جانب ہے ناصر پٹھان ون مین آرمی ابھی کچھ بھی ہو سکتا ہے علی موچی آل پاکستان کھیلتے ہیں علی موچی کسی تعارف کے محتاج نہیں علی موچی بول او ہو اچھا بول ایک اور اچھا بول گیند گئی ہے وہاں پر فائن لگ کی جانب ایک ہی رن ملے گا اچھی بولنگ ابھی تک علی موچی میچ میں کم بیک کرتے ہوئے لاہور کی جانب بڑھتا ہوا یہ میچ اگر یہ باقی کے بالز اچھے ڈالتے ہیں علی موچی تو اگلے 3 اوورز میں جو ریکوائرڈ رن ریٹ ہے وہ بڑھ جائے گا سیالکوٹ کے لیے بی آر سپورٹس کا بیٹ یوز کرتے ہوئے یہاں پر ناصر پٹھان بی آر سپورٹس برانڈ آف سیالکوٹ بہترین بلے اگلا بال علی موچی شاٹ اس بار مڈ آن کے اوپر سے 6 رنز اور بہت ہی لمبا شکا ناصر پٹھان ون مین آرمی کی جانب سے بہت ہی لمبا شکا ناصر پٹھان کی جانب سے اور ابھی ایک بال باقی ہے اس اوور کے بعد میں بتاتا ہوں آپ کو رنز کی تعداد ایکچوئل ٹھیک ہے جی
और सियालकोट के लिए मर्द बहरान बिल्कुल साबित होते हुए यहाँ पर नासिर पठान दो छक्के लगा चुके अभी तक और अली मोची किसी तरफ का मोहताज नहीं। अगला बॉल शॉट कैच नहीं हो सकता, बेहतरीन फील्डिंग वहां पर, एक रन मिलेगा, बेहतरीन फील्डिंग। 28 हो चुके, 14 रन चाहिए पर ओवर और वही रफ्तार वहां पर सियालकोट की। अभी तक 50-50 मैच, नासिर पठान और उमर चीमा स्टार प्लेयर अभी तक विकेट पर मौजूद। 28 रन हो चुके और गालबन रन चाहिए 43 तीन ओवर में 43 चाहिए यार। वन के लोग भी क्रॉस नहीं हो रहे अभी तक, कोई दोस्त मेरा हाला वीडियो शेयर नहीं कर रहा यार, प्लीज सब दोस्त अपनी टाइमलाइन पे वीडियो जरूर शेयर करें, टाइमलाइन पे भी करें, अगर हो सकता है तो ग्रुप पे भी करें। कल भी सारा दिन आपको सियालकोट क्रिकेट मैचेस लाइव दिखाएगा, कल सारा दिन आप सियालकोट क्रिकेट पे मैचेस लाइव देखेंगे, ठीक है जी। और आपको नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप सियालकोट क्रिकेट को लाइक कर लेंगे तो, ठीक है जी। कल तमूर मिर्जा खुरम चिकवाल और एसन चिट्टा बड़े स्टार्स होंगे इन एक्शन। अगला बोल एसन काला करेंगे बॉलिंग, सामना करेंगे मर्द बहरान नासिर पठान। अगला बोल, ओहो क्या बात है, शॉट ऑफ द डे, मिड ऑफ के ऊपर से छह रन, क्या बात है, नासिर पठान यू ब्यूटी, क्या बात है, कमाल शॉट। बीआर स्पोर्ट्स ब्रांड ऑफ सियालकोट का बैट इस्तेमाल करते हुए नासिर पठान, वाह क्या बात है यार, क्या मैच है। और अब रन चाहिए गालबन 37 चाहिए, 17 बॉल 37 रन चाहिए सियालकोट को यह मैच जीतने के लिए। अगला बॉल सामना कर रहे हैं नासिर पठान, शॉट खेलना चाहते थे लेकिन सही कनेक्शन नहीं कर चुके, स्क्वायर लेग पे फील्डर मौजूद, रन मिलेगा सिर्फ एक। और अब सामना करेंगे उमर चीमा फ्रॉम गुजरांवाला, ऐसा सही खरोटा सैदान की नुमाइंदगी कर रहे हैं और तमाम दोस्त वीडियो जरूर शेयर करेंगे, तमाम दोस्त वीडियो जरूर शेयर करेंगे। कल भी सियालकोट क्रिकेट पेज पे तमाम तर लाइव मैचेस आप देखेंगे, ठीक है जी। अगला बोल उमर चीमा ब्रांड ऑफ गुजरांवाला, ये भी बीआर स्पोर्ट्स का बैट यूज कर रहे हैं, तमाम एसएसए टीम की जो टीम है वो बीआर स्पोर्ट्स ब्रांड ऑफ सियालकोट है, बीआर स्पोर्ट्स उसका बैट यूज करते हुए। अगला बॉल उमर चीमा, ओहो वाइट बॉल, बेहतरीन कीपिंग वहां पर अबूबकर किंग की जानब से, यकीन एक रन बचाया अपनी टीम के लिए, अंपायर का इशारा ये वाइट बॉल है। एसन काला कर रहे हैं जी बॉलिंग और 982 लोग देख रहे हैं, अभी तक 1K क्रॉस नहीं हुआ यार, प्लीज साथ साथ वीडियो शेयर करते जाएं यार सब दोस्त, प्लीज साथ साथ वीडियो शेयर करते जाएंगे सब दोस्त। और अभी तक उमर चीमा मौजूद हैं विकेट पे, उमर चीमा विकेट पे मौजूद हैं, नासिर पठान मर्दे बहरान विकेट पे मौजूद। ओहो अच्छा खेलना चाहते थे लेकिन एक रन मिला, दूसरे रन के लिए भागना चाहते हैं लेकिन मना किया वहां पर नासिर पठान ने मना किया वहां पर। एसन काला एसन काला बॉलिंग कर रहे हैं इस ओवर का गालबन आखिरी बॉल करेंगे और मेरा ख्याल है तीसरा ओवर का खेल बिल्कुल जारी है और स्कोर की तादाद में बिल्कुल आपके पूछ के बताता हूँ। नासिर पठान मर्द बहरान बिल्कुल सामने, अभी तक शानदार बल्लेबाजी, वन मैन शो हुए अभी तक सियालकोट के लिए, बेहतरीन बल्लेबाजी जारी। एसन काला शॉट, क्या बात है, इस बार बिल्कुल स्क्वायर लेग के ऊपर से छह रन, क्या बात है। और मर्द बहरान साबित होते हुए यहाँ पर नासिर पठान वन मैन शो फ्रॉम फैसलाबाद, सियालकोट ऐसा सही खरोटा सैदान की नुमाइंदगी करते हुए। और अभी एक बॉल बाकी है इस ओवर का, तीसरे ओवर का खेल जारी। लाहौर यहां पर मुश्किलात का शिकार, जब तक विकेट पे मौजूद हैं यहां पर नासिर पठान, लाहौर जरूर मुश्किलात का शिकार रहेगी जब तक नासिर पठान यहां पर विकेट पे मौजूद हैं। अगर नासिर पठान को आउट करने में कामयाब नहीं होती लाहौर तो मुश्किल हो जाएगा यह मैच जीतना लाहौर के लिए, नासिर पठान की विकेट हासिल करना होगी अगर ये मैच जीतना है तो। अगला बॉल एसन काला डाला लेकिन अच्छा गाइड किया वहां पर, गैप शॉट चार रन
और अंपायर का इशारा नो बॉल, और सोने के सुहागा अंपायर का इशारा ये नो बॉल है। चार रन्स और फ्री हिट भी मिलेगा। और सियालकोट बिल्कुल यहां पर मैच पे कब्जा जमाए हुए, लाहौर का बिल्कुल समझ नहीं आ रही। नासर पठान वन मैन आर्मी वन मैन शो, अगर ये मैच जीतना है लाहौर को नासर पठान की विकेट हासिल करना होगी। 1200 लोग ये मैच देख रहे हैं, 1200 लोग वीडियो जरूर शेयर करेंगे। नस एसन काला ओह स्लोर वन अच्छी कम बैक, अच्छा बॉलिंग अच्छी बॉलिंग और थ्रो किया। वाओ क्या मैच है यार, ये है प्रेशर मैच सियालकोट वर्सेस लाहौर 1200 लोग मैच शेयर करेंगे, 1200 लोग ये मैच शेयर करेंगे। हसन काला सामना उमर चीमा, ओहो स्लोर वन वाइट बॉल, बिल्कुल समझ नहीं आ रही हसन काला को, बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही हसन काला को। और बिल्कुल यहां पर वन मैन शो नासिर पठान फ्रॉम फैसलाबाद। 1300 लोग ये मैच देख रहे हैं, 1300 लोग वीडियो शेयर करेंगे प्लीज, 1300 लोग वीडियो शेयर करेंगे। नासिर पठान अच्छी बल्लेबाजी, एसएसआई करोटा सईदा की नुमाइंदगी करते हुए अदनान भट्ट और फहीम डस्का के आउट होने के बाद कमान संभाली टीम की, और अभी तक बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए और मैच पे पूरा कंट्रोल किया हुआ यहां पर नासिर पठान ने। अगला बॉल हसन काला, एक और वाइट बॉल, अंपायर का इशारा एक और वाइट बॉल। क्या कर रहे हो हसन भाई, अगर लाहौर ने ये मैच जीतना है तो नासिर पठान की विकेट हासिल करना होगी, किसी भी तरह से नासिर पठान को आउट करना पड़ेगा अगर ये मैच जीतना है लाहौर को। स्कोर भाई नहीं पता साजद, पावर बैंक है यार, साजद पावर बैंक है रे, लाओ अगला बोल हसन, एक और शॉट, इस बार भी 6 रन, क्या बात है नासिर पठान की, और मैच में बिल्कुल कब्जा जमाए हुए यहां पर नासिर पठान फ्रॉम फैसलाबाद, वन मैन आर्मी वन मैन शो, एसएसआई करोटा सईदा की नुमाइंदगी करते हुए। नासिर पठान की क्या बात है यार, जितनी तारीफ की जाए कम है। सुबह आई लाया बारह बॉल तेरह रन चाहिए सियालकोट को अगले राउंड में क्वालिफाई करने के लिए। सब दोस्तों को बता दूं आज के दिन का हरा मैच आखिरी मैच है, 3 लाख रुपए है पहला इनाम, और सियालकोट की एक टीम अलावा 11 पहले ही अगले राउंड में क्वालिफाई कर चुकी है। सियालकोट की दूसरी टीम एसएसआई करोटा सईदाम को भी 12 बॉल पे सिर्फ 13 रन चाहिए अगले राउंड में क्वालिफाई करने के लिए। और इसके बाद कल मैच होगा तकरीबन 8 बजे सियालकोट का पहलवान 11 का, वो मैच भी आप लाइव देखेंगे सियालकोट क्रिकेट पेज पे। तमाम दोस्त सियालकोट क्रिकेट पेज को लाइक करें, तमाम तर लाइव मैचेस और क्रिकेट अपडेट के लिए। एक और वाइड बॉल, लेकिन अच्छी फील्डिंग वहां पर 2 रन यकीनी बचाए खुरम शाह, 2 रन यकीनी बचाए, और एक और मिसफील्ड। और बिल्कुल दिल छोड़ चुके हैं यहाँ पर मुझे लगता है लाहौर वाले, गालबन 9 रन चाहिए, 8 रन सॉरी चाहिए, 8 रन 12 बॉल जी। कल भी सारा दिन आप सियालकोट क्रिकेट पे लाइव मैच देखेंगे, ठीक है, उसके लिए आपने सियालकोट क्रिकेट को लाइक करना है, और अगर हो सके तो सी फर्स्ट भी कर लेना है सियालकोट क्रिकेट पेज को। कल खुरम चकवाल, तैमूर मिर्जा, एहसन चिट्टा, तमाम बड़े स्टार्स कल होंगे इन एक्शन, कल भी बड़े मैचेस हैं। पहला इनाम 3 लाख रुपए, 5 ओवर का एक इनिंग होती है, ठीक है, और 3 लाख रुपए इनाम है इस टूर्नामेंट का, बड़ा टूर्नामेंट, तमाम स्टार इसमें इन एक्शन है। क्या छोड़ दिया वहां पर अबू बकर किंग ने, और मैच भी मेरा ख्याल है बिल्कुल छोड़ दिया है, और 4 रन चाहिए, 1 ओवर पहले ही ये मैच मेरा ख्याल है अख्ताम पजीर हो जाएगा। तमाम दोस्त
लाइव मैचेस के लिए सियालकोट क्रिकेट पेज को लाइक करें। कल भी सारा दिन आप सियालकोट क्रिकेट पेज पे मैचेस लाइव देखेंगे, ठीक है जी। चार रन चाहिए और फील्डिंग बिल्कुल पास बुला ली है यहाँ पर मचीमा, शॉट खेला है, फील्डर मौजूद, देखते हैं छिक्का लगाकर फिनिश करेंगे यहाँ पर नासिर पठान या फिर नहीं। नासिर पठान वन मैन आर्मी, वन मैन शो, मैन ऑफ द मैच यकीनन होंगे इस मैच के। नासिर पठान शॉट, क्या बात है, और फील्डर मौजूद, एक रन की शॉट मार रहा है यार, पूरे टच में बना लो यार चिम्मा, छक्का मार दे सा, बना लो स्कोर, उन्हें टूर्नामेंट जीतते हैं चिड़िया, पता लगे मैं कराची से प्लेयर टूर्नामेंट जीतते हैं। लो जी रन्स गालबन चाहिए सिर्फ दो, रन्स चाहिए सिर्फ दो। ओहो डॉट बॉल, डॉट बॉल, लेकिन सिंगल नहीं करना चाह रहे। सियालकोट क्रिकेट पेज को जरूर लाइक करना है आपने, तमाम तर लाइव मैचेस और क्रिकेट अपडेट के लिए सियालकोट क्रिकेट पेज को लाइक करना है, ठीक है जी। कल भी सारा दिन इंशाल्लाह आप सियालकोट क्रिकेट पेज पे लाइव मैचेस देखेंगे। अगला बॉल, ओहो एक और वाइट बॉल और मैच फिनिश हो गया गालबन, यहाँ पर स्कोर पूरा कर लिया और एसएसआई खरोटा सईदा भी अगले राउंड में क्वालिफाई कर चुकी है और सियालकोट की दोनों टीम्स क्वालिफाई कर चुकी। सियालकोट की एक टीम का मैच कल, एक टीम का मैच कल है, ठीक है जी, सुबह 8 बजे तमाम तर लाइव मैचेस आप देखेंगे सियालकोट क्रिकेट पे लाइक लाइव सॉरी। अल्लाह हाफिज करो यार बंद।